क्राइम ब्रांच की प्रॉपर्टी सेल को एक इन्फॉर्मेशन मिली थी कि एक सस्पेक्ट लोगों को हायर रिटर्न्स देने के प्रॉमिस पे इन्वेस्टमेंट के लिए प्रॉविडेंटली तैयार कर रहा है और इसमें तकरीबन 84 परसेंट रिटर्न्स का प्रॉमिस कर रहा है इसे आधार पे जिस व्यक्ति की चीटिंग हुई थी उसकी कंप्लेंट पे एक ऑफेंस वर्सोवा पुलिस स्टेशन में रजिस्टर किया गया था हमारी तीन टीमें पिछले कई दिनों से इस एक्यूज़ का सर्च कर रही थी और फाइनली कल छतरपुर मध्य प्रदेश में इस एक्यूज़ को हमारी टीम ने पकड़ा है इस एक्यूज़ के घर और वेरियस प्रीमाइसिस के सर्च में अब तक हमें 1900 ग्राम गोल्ड और 25 लाख रुपए कैश ये हमने जब्त किया है जिसकी टोटल वैल्यू वन करोड़ सिक्सटी सेवन है अभी तक की इन्वेस्टिगेशन में ये रिवील हो चुका है कि तकरीबन 400 से 500 लोगों की चीटिंग इसने की है और ये चीटेड अमाउंट जो है वो तकरीबन वन सेवेंटी के आसपास जा रही है इस ऑफेंस uh, का डिटेल्ड इन्वेस्टिगेशन हमारी प्रॉपर्टी सेल की टीम के uh, द्वारा किया जा रहा है थैंक यू आरोपी ने एक समरयश ट्रेडिंग कंपनी करके एक एल कंपनी इस्टेब्लिश की थी इस कंपनी को वो प्रोजेक्ट करता था कि मैं से भी रजिस्टर्ड है मेरी कंपनी और आप बिना हिचकिचाए यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हो आरोपी का जो बैकग्राउंड है नॉर्मल ग्रेजुएट है वो वर्सोवा का रहने वाला है और हाइयर रिटर्न्स का, का प्रॉमिस वो लोगों को करता था इसकी शुरुआत 2022 में हुई थी 22 से लेकर मई चौबीस 24 तक ये सब चलता चा, रहा इसमें जब लोगों को रियलाइज़ हुआ कि उनके साथ चीटिंग हुई है उन्होंने जितने अमाउंट इन्वेस्ट की थी वो मिलने वाली नहीं है तो लोग उसको ढूंढने लगे और इसके बाद ये सारी चीज़ें सामने आई तो है इनिशियली इसने उनके ही इन्वेस्टर्स की अमाउंट सर्कुलेट की जैसे जैसे इसके पास पैसे आते गए वैसे वैसे वो दूसरे इन्वेस्टर्स को एज ए रिटर्न वही कैश देता रहा इसकी वजह से लोगों को लगने लगा कि इसमें रिटर्न्स आ रहे हैं लेकिन एक स्टेज पे जाके जब इसके पूरे कैलकुलेशंस फंस गए तो लोगों को देने के लिए इसके पास पैसे बचे नहीं उस वक्त लोगों ने फिर आ, हुआ लोगों को कि उनके साथ चीटिंग हुई तो उसका सर्च शुरू किया और मे दोन हजार चोवीस वो गायब हो गया गा शेअर मार्केटमध्ये आमच्याकडे इन्व्हे इन्वेस्टिगेशन मे रिव्हिल झाला की शेअर मार्केटमध्ये इन्व्हेस्टमेंट करतो तुमच्या पैशांची आणि साधारणतः एट्टी फोर पर्सेंट रिटर्न्स देतो आणि याच्यामध्ये नोट करण्यासाठी सारखी एक गोष्ट आहे की ज्या वर्सोवाच्या एरियामध्ये हा राहत होता तिकडे साऊथ इंडियन पॉप्युलेशन जास्त आहे आणि याचा जो स्प्रेड आहे तो मुंबई एम एम आर आणि काही आपली आजूबाजूची राज्य जिथे साऊथ इंडियन्स आपले राहतात अशा राज्यांमधले बरेचसे इन्व्हेस्टर्सला यांनी चीट केलेलं आहे साऊथ इंडियन्सचं जास्त प्रमाण आहे कारण कोविडमध्ये जे काही मदतकार्य चालायचं ज्या मिटिंग्स चालायच्या या माध्यमातून त्यांनी स्वतःला इंट्रोड्यूस केलं लो होतं लोकांना आणि मग इनिशियल ओळख होती त्याच्या माध्यमातून काही लोकांना नी त्याच्याकडे इन्व्हेस्टमेंट केली इन्व्हेस्टमेंटला रिटर्न्सही आले मग माउथ पब्लिसिटी होत गेली आणि बऱ्याच लोकांनी मग स्वतःचे पैसे गुंतवले इतरांकडून उसने घेऊन गुंतवले आणि असं हे सर्कल वाढत वाढत जाऊन मग चारशे ते पाचशे गुंतवणूकदारांपैकी